अरे अरे पापा, आप ये क्या कर रहे हो? मेरा 1 रुपए का सिक्का गाजर के अंदर क्यों छुपा रहे हो? पापा प्लीज मेरा 1 रुपए का सिक्का दे दो, मैं अपने लिए दिया खरीद कर लाऊंगी। बेटी, आज रात हमारे घर चोर आने वाले हैं और हमारे पास दिया खरीदने के लिए बस ये 1 रुपए का ही सिक्का है। बेटी, अगर ये सिक्का भी चूर गया तो हम दिवाली पर दिया नहीं खरीद पाएंगे। बेटी, मैंने सिक्के को गाजर के अंदर तो कर दिया है, अब इसको मूली के अंदर भी कर देता हूँ। इस मूली का मैं अच्छे से कलर कर देता हूँ जिससे कि इस मूली को चोर पहचान ना पाए। पापा आप तो कितने चालाक हो, अब इसको दरवाजे के अंदर भी छुपा रहे हो। पापा अब इसको चोर का बाप भी नहीं ढूंढ पाएगा। लेकिन पापा आप इतनी मेहनत करके सिक्के को छुपाते हो और ये बच्चे आपकी वीडियो को फिर भी लाइक नहीं करते। ये बच्चे तो नाचने वाली लड़कियों की वीडियो को लाइक करते हैं। बेटी बिल्कुल चुप हो जाओ, ये बच्चे नाचने वाली लड़कियों की वीडियो को लाइक नहीं करते, बल्कि ये बच्चे तो मेरी वीडियो को लाइक करते हैं। पापा इन बच्चों ने तो सच में वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब